हेलो नमस्कार सभी साथियों का स्वागत। आज की जो रीजनिंग की क्लास है बेहद महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है, क्योंकि आज की क्लास में जो सारे के सारे इम्पोर्टेंट सवाल है उनको ही समावेश किया है। तो अगर आपने इससे पहले की क्लासें नहीं अटेंड की है तो एक बार उनको जाके अटेंड कर लें और इसके बाद में इस क्लास को आप लास्ट तक ज़रूर देखें, ताकि आपके भविष्य में आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक भी सवाल गलत नहीं हो। चलो चलते हैं आज के फर्स्ट सवाल पे बिना समय व्यर्थ किए। पहला सवाल है आपके दिए गए डायग्रामों में से एक डायग्राम का चयन कीजिए जो निम्नलिखित तीन वर्गों के बीच में संबंध को बताएं। यानी अपने पास में जो डायग्राम दे रखे हैं उनमें से एक डायग्राम को सिलेक्ट करना है जो इन तीनों में से सही आंसर है। यानी थोड़ा सा आप दिमाग लगाओ कि चीन यानी चाइना, चाइना एक प्रकार से क्या है भाई, देश है। सभी को पता है, जिसको अगर कोरोना याद है उसको सभी को पता है कि चाइना देश है या क्या है। कोरोना की चपेट में अगर आप आए हो तो आपको पता है चाइना कहाँ है और क्या है। इसके बाद में बात करें भारत, भारत भी क्या है भाई, भारत भी देश है। इसके बाद में बात करें आपके एशिया की, एशिया क्या है भाई, एक प्रकार से एशिया महाद्वीप है। क्या है भाई, महाद्वीप है। अब आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ कि चीन भी क्या है, देश है, और भारत भी क्या है भाई, देश है, और एशिया आपके महाद्वीप है। तो अपना कौन सा आंसर सही हो सकता है कि आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ कि चीन और आपके जो भारत है वो कौन से महाद्वीप में आते हैं, एशिया महाद्वीप में। कौन से महाद्वीप में आते हैं भाई, एशिया महाद्वीप में। यानी जो ये तो आपके मान लो चाइना और ये आपके मान लो भारत, ये दोनों को दोनों आपके कौन से महाद्वीप में आते हैं, एशिया महाद्वीप में आते हैं। तो इस प्रकार का डायग्राम कौन से ऑप्शन में बन रखा है, बी ऑप्शन में बन रखा है। तो अपना बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि चाइना भी क्या है, एक देश है, भारत भी देश है। चाइना और भारत दोनों के दोनों अगर बात की जाए तो एशिया महाद्वीप में आते हैं। तो अपना बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है आपका CEIM को अपन लिखते हैं DGLQ से, उसी प्रकार से अपन FGIO को किस प्रकार से लिख सकते हैं। यानी आगे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है तो इसका अपने को आंसर निकालना है। तो सबसे पहले तो अपन क्या करते हैं, CEIM का संबंध पता करते हैं DGLQ से। उसी प्रकार से आपके क्या हो जाएगा, उसी प्रकार से आंसर हो जाएगा FGIO से। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो आपके सी कितने नंबर पे आता है भाई, 3 नंबर पे आता है। उसमें केवल और केवल क्या किया है भाई, एक ऐड किया है। क्या किया है, +1। तो क्या आ गया, डी आ गया। डी इसके बाद में ई के बाद में क्या आता है भाई, ई में केवल एक ऐड किया है। अगर आपको ABCD आती है तो ABCDEFG, यानी एक ऐड करने के बाद में अगला जी है। IJK क्या किया भाई, एक ऐड किया है। MNOPQ इसमें कितना किया भाई, इसमें 4 ऐड किया है। यहाँ 2 किया है, यहाँ आपके यहाँ 1, यहाँ 2, यहाँ 3 और यहाँ 4 ऐड किया है। यानी आपके सी के बाद में अगर एक जोड़ें तो CABCDEFG यानी एक ऐड किया है। इसके बाद में IJKL यहाँ पर 3 किया है। यहाँ MNOPQ यानी यहाँ 4 ऐड करने के बाद में Q आया है। तो अपन में यहाँ लिखूँ तो पहले में +1 किया है, दूसरे में +2 किया है, तीसरे में +3 किया है और चौथे में +4 किया है। तो उसी प्रकार से अपन ऐप में एक जोड़ते हैं। यानी ऐप से आगे वाली संख्या कौन सी होती है भाई, सॉरी ऐप से आगे वाला आपके होता है जी। उसके बाद में जी के बाद में ABCDEFGH और H के बाद में I, यानी यहाँ पर अपन ने +2 किया है,
इसके बाद में आई के बाद में जे के एल, यानी आपके यहाँ क्या आ जाएगा, एल आ जाएगा। यहाँ अपन ने क्या किया है, +3 किया है, और यहाँ अपन क्या करेंगे, +4 करेंगे। तो ओ के बाद में क्या आता है भाई, ओ के बाद में आपके आता है एस, ओ पी क्यू आर एस। तो इसमें ओ में अपन ने 4 ऐड किया है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई, एस आ जाएगा। तो अपन अगर सही आंसर की बात करें तो जी आई एल एस, ये अपना हो जाएगा राइट आंसर। किस ऑप्शन में दे रखा है, ये आपके दे रखा है बी ऑप्शन में। तो अपना बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो एक बार वीडियो को पॉज करके देख लें, ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन में दे रखा है, यदि 1 अक्टूबर को रविवार है, यानी आपके क्वेश्चन में ये दे रखा है 1 अक्टूबर को कौन सा वार है भाई, रविवार है। 1 अक्टूबर को अगर रविवार है तो 1 नवंबर को कौन सा वार होगा, यानी 1 नवंबर को कौन सा वार होगा, ये अपने को पूछा है। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि अक्टूबर कितने दिन का होता है भाई, 31 दिन का होता है। कितने दिन का होता है भाई, 31 दिन का होता है। लेकिन 31 दिन में अपने को 1 अक्टूबर यानी 1 अक्टूबर को रविवार होता है, तो ये अपने को दे रखा है। तो बाकी कितने दिन बचे भाई, 30 दिन बचे। कितने दिन, यानी अक्टूबर में कितने दिन बचे, 30 दिन बचे। और इसके बाद में आगे कौन सा महीना है भाई, नवंबर, यानी 1 नवंबर का अपने को पूछा है। और 1 नवंबर में यानी नवंबर में कितने दिन लिए हैं, केवल और केवल 1 दिन लिए हैं। तो टोटल अगर करें तो कितने दिन हो जाते हैं भाई, 31 दिन हो जाते हैं। और अपने को पूछा क्या है, वार पूछा है। तो आपको सभी को पता है, अगर अपने को कभी भी वार पूछे तो क्या करते हैं भाई, भाग 7। तो 31 में अगर मैं 7 का भाग दूं तो शेष कितने बचते हैं भाई, शेष बचते हैं 3। तो 7 20 27 14 3 7 21 4 7 28, 4 बार तो पूरा पूरा भाग जाता है। और 31 में से अगर मैं 28 माइनस निकालता हूँ तो कितने बचते हैं भाई, 3 बचते हैं। यानी 3 आपके शेष बच गए। कितने शेष बचे भाई, 3 शेष बच गए। तो अपने को 1 अक्टूबर को कौन सा वार दे रखा था, रविवार। और इसमें अपने को कितने ऐड करते हैं, 3 ऐड करना है। कितने ऐड करना है भाई, 3 ऐड करना है। तो रविवार के बाद में सोमवार, मंगलवार और बुधवार। तो अपना कौन सा वार आ जाएगा भाई, बुधवार आ जाएगा। कौन सा वार आ जाएगा भाई, बुधवार आ जाएगा। और बुधवार किस ऑप्शन में दे रखा है, बुधवार आपके दे रखा है सी ऑप्शन में। तो अपना सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो एक बार रिपीट कर रहा हूँ, वापस ध्यान रखें। देखें, अपने को दे रखा है 1 अक्टूबर को रविवार है और 1 नवंबर को पूछा है। तो आपको सभी को पता है अक्टूबर 31 दिन का होता है। 31 दिन में से 1 अक्टूबर को रविवार होता है, ये अपने को बताया हुआ है। तो बाकी कितने दिन बचे भाई, 30 दिन शेष बचे। इसके बाद में 1 नवंबर का भी पूछा है। तो अक्टूबर में से अपन ने 30 दिन लिए और नवंबर में से 1 लिया। तो टोटल अगर बात करें तो कितने हो गए, 31 दिन हो गए। और अपने को वार अगर पूछे तो किसका भाग दे देंगे, 7 का भाग दे देंगे। 31 में अगर 7 का अपन भाग दें तो 4 भाग पूरा पूरा जाता है। और बाकी शेष की अगर बात करें तो कितने बच जाते हैं भाई, 3 शेष बच जाते हैं। इसके बाद में आपके 1 अक्टूबर का कौन सा वार है, रविवार है। और रविवार में अगर अपन 3 जोड़ दें तो सोमवार, मंगलवार और बुधवार। और बुधवार अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है आपके, मेरा जन्म 11 अगस्त को हुआ। यानी अगर मैं बात करूं तो मेरा जन्म कब हुआ भाई, मेरा जन्म हुआ आपके 11 अगस्त को। मेरा जन्म हुआ 11 अगस्त को। इसके बाद में आगे क्वेश्चन में बोल रहा है कि राहुल मुझसे 11 दिन छोटा है। यानी मेरा जन्म कितनी तारीख को हुआ भाई, मेरा जन्म हुआ 11 अगस्त को। और जो राहुल है वो मेरे से कितने दिन छोटा है, 11 दिन छोटा है। 11 दिन छोटा है।
तो इसका मतलब आपके राहुल का जन्म होगा वो 11 अगस्त से 11 दिन बाद ही होगा, तब भी वो 11 दिन क्या होगा भाई, छोटा होगा। ये आपके 11 डेज क्या है भाई, छोटा है। अगर मैं बात करूं मेरा जन्म 11 अगस्त को हुआ है, तो राहुल का जन्म, किसका जन्म भाई, राहुल का जन्म, राहुल का जन्म, मेरा जन्म अगर 11 अगस्त को हुआ है तो राहुल का जन्म कितनी तारीख को होगा, 11 में और 11 ऐड कर दूं तो कितनी तारीख हो गई भाई, 22 अगस्त का। कितनी तारीख को होगा राहुल का जन्म, 22 अगस्त का होगा। इसके बाद में अपने को क्वेश्चन में दे रखा है उस वर्ष स्वतंत्रता दिवस सोमवार को था, यानी आपके स्वतंत्रता दिवस किस दिन आता है भाई, स्वतंत्रता दिवस, स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को, किस दिवस, 15 अगस्त को आता है। और 15 अगस्त को वार कौन सा था, वार था आपके सोमवार, 15 अगस्त को वार था सोमवार। अपने को क्वेश्चन में पूछा क्या है, राहुल का जन्मदिन किस दिन पड़ेगा, यानी राहुल के जन्म दिवस के दिन कौन सा वार रहेगा, ये अपने को पूछा है। थोड़ा सा सवाल कन्फ्यूजन वाला है, क्योंकि अपने को कन्फ्यूजन हो जाते हैं, थोड़ा सा घुमाया हुआ सवाल है। इसमें अगर मैं डायरेक्ट बात करूं तो अपने को दे रखा है क्वेश्चन में मेरा जन्म दिवस 11 अगस्त को है, राहुल मेरे से 11 दिन छोटा है, यानी मेरा जन्म अगर 11 अगस्त को हुआ है और राहुल मेरे से 11 दिन अगर छोटा है तो राहुल का जन्म होगा 22 अगस्त को। और उस वर्ष 15 अगस्त सोमवार था, यानी 15 अगस्त के दिन कौन सा वार था, सोमवार था। और अपने को पूछा है 22 अगस्त को, यानी राहुल का जन्म दिवस का वार कौन सा होगा। तो अगर 15 में कितना ऐड करें तो 22 आते हैं भाई, 7 ऐड करें तो 15 दिन में अगर 22 और 15, यानी 15 और 22 के बीच में अगर गैप की बात करें तो कितना है भाई, 7 का गैप है। और अपने को पता है दिवस अपने को निकालना है, यानी दिन वार अपने को निकालना है, तो किसका भाग देंगे, 7 का भाग देंगे। 7 में अगर मैं 7 का भाग देता हूँ तो कितने बचते हैं भाई, कितने बचते हैं, 0 मान लो, कितने बचते हैं भाई, 0 बचते हैं। तो अपने को ये पता चला है कि अपना जो 15 अगस्त, यानी 15 अगस्त के दिन सोमवार था, वही वार किस दिन होगा, राहुल के जन्म दिवस के दिन होगा, क्योंकि 7 इनके बीच का अंतर था, 7 में 7 का भाग देंगे तो शेष 0 बचता है। तो उसी प्रकार से जिस दिन 15 अगस्त को वार होगा वही वार आपके कौन से दिन होगा, 22 अगस्त को होगा। तो अपना कौन सा आंसर सही हो जाएगा भाई, सी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया है तो वीडियो को एक बार पॉज करके देख लें, उसके बावजूद भी अगर समझ में नहीं आता है तो आपके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ताकि जब अगली क्लास होगी तब वो आपका कन्फ्यूजन वाला वीडियो है वो सबसे पहले करवा दिया जाएगा सॉल्यूशन उसका। तो चलते हैं अगले सवाल पे। क्वेश्चन है अपना, प्रश्न आकृतियां दे रखी है, उसी प्रकार से जो इस आकृति में ये आकृति आई है उसी प्रकार से इस आकृति से जो क्वेश्चन मार्क है वहाँ कौन सी आकृति आएगी। तो अपने को क्या करना है, जो पहली आकृति है उसका उसकी उत्तर आकृति से संबंध देखना है, किस प्रकार से संबंध है। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर ये गोला है और यहाँ पर भी क्या है, गोला है, यानी आपके जो गोला है उसका किसी भी प्रकार से छेड़खानी नहीं हुई है। तो इसका मतलब अगर मैं उत्तर आकृति बनाऊं तो इसमें भी गोले के साथ छेड़खानी नहीं होगी। तो यहाँ पर ये इसमें गोला है तो आपके यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, गोला हो जाएगा। इसके बाद में अगर मैं बात करूं तो यहाँ देखो ये उल्टा हुआ है, क्या हुआ है भाई, उल्टा हुआ है, लेकिन गोला इस तरह है, ये केवल और केवल क्या हुआ भाई, उल्टा हुआ है। तो अपना भी आकृति है वो कैसी हो जाएगी भाई, उल्टी हो जाएगी। कैसी हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी। और आप सोच रहे होंगे कि उल्टी किस प्रकार से होगी, ये इस प्रकार से उल्टी हो जाएगी। और ये आपके इस तरफ था 2 लाइनें, ये दूसरी तरफ 2 लाइनें हो जाएगी, और ये इस तरफ थी तो ये इस तरफ हो जाएगी। तो इस प्रकार की आकृति देखो देखें किस ऑप्शन में बन रखी है, ए ऑप्शन की तरफ चलते हैं। तो देखो देखें नीचे की तरफ गोला है और इस तरफ 1 लाइन और इस तरफ 2 लाइनें,
बिल्कुल ए ऑप्शन अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। केवल और केवल ऐसा सवाल अपने को दे रखा होता है तब अपने को क्या करना है, पहली जो प्रश्न आकृति और उसकी उत्तर आकृति अपने को दे रखी होती है उन दोनों में अपने को संबंध देखना है। उसके बाद में अपना आंसर भी उसी अनुसार आएगा जैसा कि पहले प्रश्न में दे रखा होता है। उम्मीद के साथ कह सकता हूं कि आपके सारे के सारे सवाल है वो आसानी से समझ में आए हैं। और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट भी रहती है कि इस वीडियो को आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मैथ्स और रीजनिंग से संबंधित आपके कोई भी समस्या किसी भी एग्जाम में नहीं हो। और आपको साथियों बता दूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक भी दे रखा है, उसे आप ज़रूर ज्वाइन कर लें क्योंकि आपके मैथ्स और रीजनिंग से संबंधित हर रोज़ वहाँ प्रैक्टिस सेट डाले जाते हैं। उनसे आप प्रैक्टिस करोगे तो 100% यकीन के साथ कह सकता हूँ कि एग्जाम में आपके एक भी सवाल गलत नहीं होगा। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट क्लास में।